हेलो गाइस, ये देखिए दुनिया का सबसे अद्भुत चिड़िया आप लोगों को देखने को मिलेगा। देखिए इसका बदन एक है लेकिन इसका सिर दो है। आप लोग ज़िंदगी में कभी ऐसी चिड़िया नहीं देखा होगा। ये देखिए आप लोग चौंक जाएगा ये। चलो आदमी में देखता होगा फिल्म वगैरह में, कहीं में टीवी वीडियो में, लेकिन हकीकत में आप लोग देखिए इसको। इसका सिर दो है, खाता दोनों अलग अलग से है, लेकिन इसका डाइजेस्टिव सिस्टम शायद एक ही होगा क्या। ये आप लोग को बहुत आश्चर्यचकित कर देगा ये चिड़िया जो। देखिए संसार में क्या क्या हो रहा है आजकल।